एक छोटे गांव में एक गरीब किसान होता है जो दिन रात मेहनत करके भी 2 वक्त की रोटी मुश्किल से कमाता है। उसी खेत के पास एक भूखा बंदर रहता है जिसे रोज लोग भगा देते हैं। एक दिन किसान थक कर बैठता है, उसकी आंखों में आंसू होते हैं। बंदर चुपचाप आता है और खेत से गिरे हुए फल किसान के पास रख देता है। किसान पहली बार मुस्कुराता है। धीरे धीरे दोनों मिलकर काम करते हैं। बंदर फसल बचाता है, किसान उसे खाना देता है।